हाय दोस्तों, बलगम वाली खांसी है। सब कुछ ट्राई किया, बहुत सारे डॉक्टर चेंज किए, बट असर किसी का भी नहीं हो रहा। तो आज मैं आपको TSQ-X सिरप के बारे में जो बताने वाली हूँ वो सुनकर आपकी खांसी झट से कम होने वाली है। TSQ-X सिरप कफ के लिए मतलब बलगम वाली खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। ब्लू क्रॉस कंपनी द्वारा बनाई गई सिरप की कीमत 99 रुपीज़ है। अगर आपको बहुत खांसी है, खास कर उल्टी हो रही है या कफ भरा पड़ा है, चेस्ट में बाहर आने में तकलीफ़ हो रही है, तो यूज़ TSQ-X सिरप 3 टाइम दिन में खाने के बाद यूज़ करके आप भी अपना रिव्यू मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। सो कमेंट करना ना भूलें एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।